आलमी ادارہ صحت WHO की जारी करदा एक एडवाइजरी में भारत में 3 ब्रांड्स की सिरप खांसी के शरबत को मिलावट शुदा और सेहत के लिए नुकसानदा करार दिया गया है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक इदारे ने दीगर ममालिक के हुकाम को मुतनब्बे करते हुए जोर दिया है कि वो अपनी सेहत के इदारों को अपनी सरजमीन पर इन अद्वियात की मौजूदगी के बारे में आगाह करें। WHO ने कहा है कि मुतासरा अद्वियात में सिरिसान फार्मास्यूटिकल की कोल्ड रेडिन पिंक कंपनी की रेसेप फ्रेश और शेफ फार्मा की रिलाइफ शामिल है। इदारे ने ये भी कहा है कि मिलावट शुदा अशिया एक बड़ा खतरा साबित हो सकती हैं और नुकसान का सबब बन सकती हैं। मुमकिन तौर पर मौतमार यानी जानलेवा बीमारियां भी पैदा कर सकती हैं। भारत की हेल्थ अथॉरिटी यानी सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन ने WHO को मुतल्ले किया है कि मज़कूरा सिरप मुबैना तौर पर जनूबी रियासत मध्य प्रदेश के जिले छिंदवाड़ा में 5 साल से कम उम्र बच्चों को दिए गए थे, जो बादअज़ां इंतकाल कर गए। रिपोर्ट के मुताबिक सिरप में जहरीला डायएथिलीन ग्लाइकोल मुकर्ररा हद से तकरीबन 500 गुना ज्यादा पाया गया। सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन ने कहा है कि कोई भी मुतासरा या नुकसानदेह दवा मुल्क के बाहर बरामद नहीं की गई और न ही गैर कानूनी बरामद होने के शवाहिद मिले हैं। ये वाकया इस बात की अक्कासी है कि दवाई साजी में मयार कंट्रोल कमजोर है। ऐसे नुकसानदा केमिकल एथिलीन ग्लाइकोल का सर्द कर इस्तेमाल या मिलावट काबिल कबूल नहीं। WHO की वार्निंग इस बात का इसरार करती है कि तमाम ममालिक को अपनी अद्वियात की फराहमी, मैन्युफैक्चरिंग चेन और लेबोरेटरी टेस्टिंग की निगरानी सख्त करना होगी। बच्चों का जिस्म निस्बतन नाजुक होगा, लिहाजा मामूली मिकदार में जहरीला मादा भी शदीद नुकसान पहुंचा सकता है, जैसे गुर्दे की बीमारी, आसाबी नुकसान या मौत। WHO पहले भी मुतअद्दिद बार बच्चों के लिए मिलावट शुदा दवाओं के खतरे पर खबरदार कर चुका है। भारत ने इन सिरप ब्रांड्स को जहरीला करार देकर रोकने का ऐलान किया है और पुलिस ने कत्ल गैर इरादी की तहकीकात शुरू की है। मगर अहम बात यह है कि कहीं बरामदात या गैर कानूनी चैनल्स के जरिए ये अद्वियात दूसरे ममालिक में न फैल गई हो। इसलिए WHO ने तमाम ममालिक को खबरदार किया है कि वो अपनी मार्केट्स को चेक करें। इस वाक़े ने यह भी साबित किया है कि जब सरकारी या सेहत की अथॉरिटी जल्द मालूमात बांटे तो नुकसान कम किया जा सकता है। अगर अद्वियात की जांच, रिकॉल और अवामी आगाही बर वक्त न हो तो नुकसान बहुत बड़ा हो सकता है। आलमी इदारा से WHO की ताज़ा हिदायत के मुताबिक खांसी के शरबत के इंतखाब में एहतियात बहुत जरूरी हो गई है। पाकिस्तान में कई ऐसी दवाएं दस्तयाब हैं जो मकामी सतह पर ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान से रजिस्टर्ड हैं और बच्चों के लिए निस्बतन महफूज समझी जाती हैं। नंबर 1, मेडिक्स चिल्ड्रन कफ सिरप। ये शरबत कुदरती अज्जा पर मुश्तमिल है, जिसमें आईवी लीफ एक्सट्रैक्ट, आईवी पत्ते का अर्क शामिल है। ये शरबत बलगम को नरम करता है, सांस के रास्तों को साफ करता है और बच्चों में खुश्क या बलगमी खांसी दोनों के लिए मुफीद है। ये दवा 3 साल से ज्यादा उम्र के बच्चों के लिए मौजूद है। उसकी खास बात यह है कि ये शुगर फ्री भी दस्तयाब है। हर्बल्स कफ सिरप ये एक मुकम्मल हर्बल फार्मूला है जो खांसी, गले की खराश और सांस की तकलीफ में आराम पहुंचाता है। इसमें मसनूई केमिकल शामिल नहीं होते, बल्कि कुदरती अज्जा जैसे शहद, तुलसी और आईवी लीफ इस्तेमाल किए जाते हैं। ये दवा छोटे बच्चों और बड़ों दोनों के लिए महफूज समझी जाती है। ऑल कफ सिरप ये दवा भी आईवी लीफ एक्सट्रैक्ट पर मबनी है और इसे पाकिस्तान की मारूफ कंपनी गेट्स फार्मा तैयार करती है। इस शरबत को खास तौर पर इन बच्चों के लिए मुफीद समझा जाता है जिन्हें बलगमी खांसी होती है। ये बलगम को नरम करता है, सीने की जकड़न कम करता है और सांस लेने में आसानी पैदा करता है। ऑल कफ का शुगर फ्री वर्जन भी दस्तयाब है, जो डायबिटीज के मरीज बच्चों के लिए बेहतरीन इंतखाब हो सकता है। दवाई देने से पहले हमेशा डॉक्टर या फार्मासिस्ट से मशवरा करें, खास तौर पर अगर बच्चा 2 साल से कम उम्र का हो। दवा खरीदते वक्त इसकी पैकिंग, बैच नंबर, एक्सपायरी डेट और ड्रेप की मंजूरी लाजमी चेक करें। अगर बच्चे को खांसी के साथ बुखार, सांस लेने में दुश्वारी या सीने में सूजिश हो तो फौरन डॉक्टर से रुजू करें। वालिदैन को चाहिए कि घरेलू टोटकों जैसे शहद, भाप और नीम गर्म पानी का इस्तेमाल भी साथ जारी रखें, क्योंकि ये कुदरती इलाज के तौर पर मददगार साबित होते हैं। पाकिस्तान में कई कंपनियां महफूज और मयारी खांसी की दवाएं बना रही हैं, मगर एहतियात सबसे अहम है। WHO की हिदायत के मुताबिक सिर्फ रजिस्टर और तस्दीक शुदा अद्वियात ही इस्तेमाल की जाएं, ताकि बच्चों को नुकसानदेह या जहरीले असरात से बचाया जा सके। समीना अब्दुल जब्बार, नवाज सिंध डिजिटल। मजीद अपडेट के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए।